सामने यार फाइनली हमने ये प्लेटें बाय कर ली हैं। ये इसका छोटा बॉक्स है, ब्रेकर बॉक्स, जैसे डिक्की बॉक्स होता है। ये इसका डीसी ब्रेकर, डीसी 32 एम्पेयर 1000 वोल्ट, 580 वाट की दो प्लेटें पड़ी। ये हम लगाएंगे यार देसी यूपीएस के ऊपर। ये प्लेटें, दो प्लेटें हैं। फाइनली यार ये हमने 4 प्लेटें ले ली हैं। हाँ रोड ये अब हम जा रहे हैं घर को। इसका स्टैंड रहता था वो भी आ गया हुआ। ये यार 4 प्लेटें मिली हैं, समझ हमें एक पड़ी है 21,500 और कुछ पैसे की पड़ी है एक प्लेट। तो वैसे हमने ये पूरी मार्केट फिरी है, सुबह से घूम रहे हैं ये वाली मार्केट हार रोड। सुबह से हमें मिल रही है ये 23,500, 24,000, 25,000, 26,000 इस तरह से। इसमें जो अच्छी हैं वो कैनेडियन है, वो वाली कोशिश करेंगे आप वो वाली लें। उनका हीटअप वगैरह का मसला नहीं होगा, जैसे ज़्यादा धूप पड़ने से हीट होकर प्लेटें जल जाती हैं, इनका चलने का मसला नहीं होता। और कोशिश करें सिंगल ग्लास लें, डबल ग्लास ना लें।